तो दोस्तों हम लोग मोबाइल के डिस्प्ले पे आ गए हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम मोबाइल के लुक के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों मोबाइल का लुक जैसे कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं, कितना मस्त लुक इसका दिख रहा है। आपका इसका फिंगरप्रिंट जो है आपको पीछे नहीं मिलेगा, आपको फिंगरप्रिंट आगे मिलेगा आपको। इसमें दो है, फिंगरप्रिंट से भी लॉक कर सकते हैं और फेस फेस लॉकिंग भी है, आप फेस से भी लॉक कर सकते हैं। और इसमें आई लॉक मतलब आई लॉक सिस्टम भी है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है। अब आप लोग के हिसाब से जो दिख रहा हो कमेंट में करके बताइएगा। दोस्तों इसके बैक के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। जो इसका बैक का सीन है सर, दोस्तों बैक का भी तो सीन हमारे हिसाब से बहुत ही अच्छा दिख रहा है। जो इसके कैमरे की क्वालिटी है, जो डिजाइनिंग है, जो इसका वो डिजाइन किया गया है, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही मस्त दिख रहा है। कैमरा अच्छा देखने में लग रहा है, बिल्कुल आईफोन की तरह। दोस्तों इसको देखिए साइड के एंगल से देख रहे हैं, तो इसको साइड के एंगल से भी देखने में बिल्कुल उतना ही मस्त लग रहा है जो बैक की तरफ से देखने में लग रहा था। दोस्तों एक हिसाब से कहिए दोस्तों, ये इसी कारण है कि इसकी वजह से ये बहुत मार्केट में बिक रहा है दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही मस्त है और इसका बहुत ही सुनहरा है, इसका लुक लग रहा है ब्यूटीफुल लवली की तरह बिल्कुल। तो दोस्तों आपने लुक के देख लिया कितने अच्छे से। आप ये देखिए हर एंगल से आपको हम दिखा दे रहे हैं। देखिए ये साइड का जो है, जो बर होता है, जो एज होता है, ये उसका लुक है। ये भी बहुत ही मस्त दिख रहा है बिल्कुल। ये आपको हाथ में पकड़ेंगे तो बहुत ही कंफर्टेबल लगेगा आपको। तो दोस्तों ये तो हो गई बारे में। अब अरे फेस अच्छे से लुक के बारे में। तो दोस्तों अब इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, अब 8 GB का रैम मिलेगा आपको, प्रोसेसर मिलेगा, 128 GB रोम मिलेगी, एक्सपेंडेबल मेमोरी आपको 256 GB है। ठीक है दोस्तों। और 16.33 सेंटीमीटर का डिस्प्ले है, यानी कि 6.43 इंच का डिस्प्ले है। आपको इसका फुल HD डिस्प्ले मिलेगा आपको, जो कि बहुत ही अच्छा होता है। अब इसमें बिल्कुल कोई भी मूवी या गेम खेलेंगे आपको मज़ा आएगा देखने में, खेलने में। इसकी बैक कैमरा की बात करें दोस्तों, तो टोटल 64 है। पहला कैमरा इसका 48 मेगापिक्सल का है, दूसरा 8 मेगापिक्सल का है, फिर दूसरा 2 मेगापिक्सल का है, और फिर दूसरा जो है 2 मेगापिक्सल। मतलब चारों कैमरे बहुत ही मेरे हिसाब से तो अमेजिंग दिया गया है। और फ्रंट कैमरे की बात करें तो दो इसमें कैमरा है फ्रंट कैमरे में। एक 16 मेगापिक्सल का कैमरा है, एक 2 मेगापिक्सल कैमरा है, जो कि बहुत ही अच्छा है। इससे यदि आप फोटो वोटो या वीडियो शूट करें, बिल्कुल इसको DSLR कैनन कैमरे की तरह आपको शूट होगा वीडियो। दोस्तों इसकी बैटरी की बात करें तो इसकी बैटरी है 4015 mAh की बैटरी है, लिथियम आयरन बैटरी है। दोस्तों बैटरी तो कम लग रही है, जैसे हमें मेरे हिसाब से, आप लोग के हिसाब से जो होगा कमेंट करके बताना। और दोस्तों इसकी 30 वाट का आप लोग को फास्ट चार्जर मिलेगा आपको। ठीक है दोस्तों, एक बार फिर से देख लेते हैं। आपके सामने एक फिर से आपको पूरा शो हो रहा है, मोबाइल के साथ में दिख रहा है, मतलब कौन सा फीचर कैसा है, क्या कितना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पूरे अच्छे से। ठीक है, 16 मेगापिक्सल कैमरा है, 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा है, आपको अल्ट्रा क्लियर 108 मेगापिक्सल मतलब इमेज आप फोटो खींचेंगे तो 108 मेगापिक्सल जैसा आपकी क्वालिटी मिलेगी आपके फ़ोटो में, आपकी इमेज में। ठीक है दोस्तों, इसको आपको मतलब आपको फेस प्रोटेक्ट भी इसमें मीडिया टेक टू हेल्प P9 पॉइंट आपका, इसको आप इसका जो प्रोसेस है दोस्तों, इसका जो है 95 प्रोसेस है। सुपर चार्जर इसका आपका, अनमोल्ड का डिस्प्ले आपका चार्जर है। तो दोस्तों एक तरह से कह सकते हैं बहुत ही मस्त लुक है इसका। अब फीचर्स अच्छे हैं, यदि आपको लेने का मन हो तो ले सकते हैं। बस इतना ही आपको बताना था। जब वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब